पंडित दीनदयाल हस्तकला संकुल बड़ा लालपुर वाराणसी में 3 दिवसीय 51वां राष्ट्रीय कंपनी सचिव सम्मेलन का आयोजन हुआ। आयोजन के मुख्य अतिथि भारत के उपराष्ट्रपति माननीय श्री जगदीप धनखड़ जी थे और विशिष्ट अतिथि उत्तर प्रदेश की राज्यपाल माननीय श्रीमती आनंदीबेन पटेल थीं। सम्मेलन में देश भर के राष्ट्रीय कंपनियों के सचिव शामिल हुए। सर्वप्रथम मुख्य अतिथि तथा विशिष्ट अतिथि का स्वागत किया गया। Let's have a big round of applause, ladies and gentlemen. Would also request CS Manish Gupta, President ICSI, to kindly felicitate the guest of honor, Sri Anandiben Patel, Honorable Governor of Uttar Pradesh. Ladies and gentlemen, CS Manish Gupta, President ICSI, felicitating the guest of honor, Srimati Anandiben Patel, Honorable Governor of Uttar Pradesh. Let's have a big round of applause, ladies and gentlemen. I would now request CS Manish Gupta, President ICSI, to kindly felicitate Dr. Manoj Govil, Secretary, Ministry of Corporate Affairs. तत्पश्चात कार्यक्रम का शुभारंभ राष्ट्रगान से हुआ। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए माननीय उपराष्ट्रपति ने कहा कि समृद्ध भारत का रोड मैप काशी से सीखा जाए। वो काशी जो दुनिया की काया पलटती है, यहाँ आकर धन्य हो जाता है, यहाँ की मिट्टी को हर कोई नमन करता है। इट इज़ ए स्पिरिचुअल सिटी ऑफ द वर्ल्ड, इट इज़ नर्व सेंटर एंड एपिसेंटर ऑफ एवरीथिंग विच इज सब्लाइम। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, जिसने काशी की काया पलटी है हमारे प्रधानमंत्री, वो देखकर मैं अभिभूत हूँ। 15 साल पहले काशी आया था, आने से पहले पूरी जानकारी ली। विश्वास नहीं हो रहा है कि काशी में इतना बड़ा सकारात्मक बदलाव आना, कल्पना से परे बदलाव आना, ये तो महारत ही काम है। पर आजकल सब कुछ मुमकिन है, क्योंकि यही सही समय है। आई एक्सप्रेस अ डीप सेंस ऑफ ग्रेटिट्यूड टू द पीपल ऑफ काशी बनारस फॉर हैविंग इलेक्टेड श्री नरेंद्र मोदी एज आवर प्राइम मिनिस्टर, बिकॉज ही इज अ मेंबर पार्लियामेंट फ्रॉम दिस प्लेस। हिज विजन, his mission, his vision, mission, dedication, directional approach has taken Bharat to phenomenal heights. You all are aware of it more than I do, because you are directly involved with the growth trajectory of this nation. I am, friends, not guided by perception. Some people may take an exception to it, that how come a constitutional office holder like me is reflecting. It is not politics. I am not a stakeholder in politics. You are not a stakeholder in politics in that sense of the term. But we all collectively are stakeholders in governance. What the nation has seen in last 10 years has been beyond our dreams, imagination, and the world is stunned. I was elected to parliament for the first time in 1989. I was a member of parliament, I was part of the union government as a minister. I am reflecting on a scenario which you are aware.
Our foreign exchange was fluctuating between $1 billion and $2 billion. You know it. You all know it. And youngsters must have gathered it from others. In physical form, gold of this country had to be airlifted to be placed to two banks so that we can sustain our financial credibility. And now, our foreign exchange reserve is more than $600 billion. These epochal developments have taken place because the beginning was made in Kashi in 2014. This country suffered a temporary Article 370 that denied people of Jammu and Kashmir of fundamental rights. A temporary article was taken to be a permanent article that is no longer available in our constitution, thankfully. Again, Kashi. We had a contentious issue, and we are a country that believes in our preamble of the constitution. Here is a prime minister who brought about through judicial mechanism Ram Mandir being fructified, and we all look forward to January 2024. Friends, the theme of your three-day deliberations, India at G20, and the subject you have chosen, will lay the foundation of what Bharat will be at 2047. Your deliberations will determine our course of action, our fast-tracking of journey to 2047, when we have centenary of our independence being celebrated. You therefore have captured mood of the nation at the moment, and everyone present here in the audience is a nerve center, epicenter of a change in the commercial world, and a change for the better, a change that will give stability to economy and also gallop it within the regulatory regime. Each one of you here, I have no doubt, is a foot soldier of taking Bharat at 2047. There was a reflection, rightly so, by the Honorable Governor. She reflected our economy being at number 5. Who knows better than people in this room that only a decade ago, Bharat was being counted as fragile 5. वो कहते हैं ना, छू दोगे तो बिखर जाएगा, ऐसा वातावरण बन गया था. We were amongst those 5 countries whose economy was burdensome on the world. The world was worried about it. And look at the journey we have traversed. In 2022, September, a moment of great pride for all of us. We became the world's 5th largest global economy. But there is a special dimension to it. In the process, we overtook whom? Which nations? Great Britain. They ruled over us for a century. France. And my dear friends, you know it. It is certain. By 2030, for sure, we would have overtaken Japan and Germany to be the 3rd largest global economy. विशिष्ट अतिथि माननीय राज्यपाल उत्तर प्रदेश श्रीमती आनंदीबेन पटेल ने कहा कि कानून का राज स्थापित होने के कारण वाणिज्य और उद्योग में उत्तर प्रदेश शीर्ष पर है, जो समसामयिक और सार्थक है. प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत ने जिस प्रकार विकास के लिए, समावेशन के लिए, भ्रष्टाचार मिटाने के लिए, व्यापार को आसान बनाने के लिए, जीवन जीने में आसानी बढ़ाने के लिए डिजिटल तकनीकों का उपयोग किया है, वह विकासशील देशों के लिए मॉडल
और टेम्पलेट है। एक बाजार के रूप में भारत न केवल आबाद हो रहा है बल्कि प्रक्रियाओं का सरलीकरण भी किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश सरकार ने पिछले 5 वर्षों में व्यापार करने में आसानी, निवेश, विनिर्माण और निर्यात, रोजगार में अभूतपूर्व प्रगति, कृषि और संबंध क्षेत्रों में उत्पादन तथा खरीद, बुनियादी ढांचे, कनेक्टिविटी और पर्यटन के साथ सकल लाभ सुनिश्चित किया है। उत्तर प्रदेश 774 सरकारी सेवाएं ऑनलाइन प्रदान कर रहा है। नेशनल ई गवर्नेंस सर्विस डिलीवरी असेसमेंट 2021 इंडेक्स के अनुसार उत्तर प्रदेश में 85% से अधिक के अनुपालन के साथ बड़े राज्यों के बीच पोर्टल और सेवा पोर्टल के मूल्यांकन में दूसरे स्थान पर है। वर्ष 2021 के मूल्यांकन में निवेश मित्र नामक एकीकृत पोर्टल पर उत्तर प्रदेश की एक अनुकरणीय पहल को भी शामिल किया गया है। मुझे ये बताते हुए यह प्रसन्नता हो रही है कि 96 लाख से अधिक MSME वाले सभी राज्यों में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। उत्तर प्रदेश में निर्यात लगातार बढ़ रहा है। GGI की वर्ष 2021 की रिपोर्ट में बताया भी गया है कि उत्तर प्रदेश में आशातीत वृद्धि हुई है। उत्तर प्रदेश ने वाणिज्य और उद्योग में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है और सामाजिक कल्याण तथा विकास और न्यायपालिका एवं सार्वजनिक सुरक्षा में भी वृद्धि हुई है। मित्रों, संपूर्ण देश में G20 देशों की बैठकें हुई। वाराणसी में भी पहली बैठक 17 अप्रैल 2023 को, दूसरी बैठक विकास मंत्रियों की 11 से 13 जून 2023 तक तथा 17 से 20 अगस्त 2023 तक यूथ 20 शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ। G20 नई दिल्ली घोषणा में स्थानीय मूल्य निर्माण और MSME के सामने आने वाली चुनौतियों की पहचान करने और MSME को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जोड़ने का लक्ष्य शामिल था। मुझे विश्वास है कि उत्तर प्रदेश G20 के लक्ष्यों के अनुरूप हमारी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्राथमिकताओं को आगे बढ़ाएगा। उत्तर प्रदेश में विकास के लिए और महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए जो काम हुआ है वह पूरा देश देख रहा है। मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना, आयुष्मान योजना, उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना, बैंक सखी और स्वयं सहायता समूह के माध्यम से प्रदेश की महिलाएं सशक्त और समृद्ध भी हो रही है। इसके साथ ही प्रदेश सरकार ने किसानों के हितार्थ कई ऐतिहासिक फैसले लिए हैं। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत धनराशि DBT के माध्यम से किसानों के खाते में सीधे हस्तांतरित की गई है। इसी तरह प्रदेश में प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना में लाभार्थियों को कार्ड उपलब्ध कराए जा रहे हैं। देश के विकास का रास्ता हमारे उत्तर प्रदेश से ही होकर जाता है। भारत के इस हृदय स्थल में कृषि हो, फूड प्रोसेसिंग हो या डेयरी हो, स्टार्टअप, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, रक्षा उत्पादन आदि, ऐसा कोई सेक्टर नहीं है जिसके लिए उत्तर प्रदेश में संभावनाएं न हो। प्रदेश सरकार ने राज्य में औद्योगिक निवेश को रोजगार सृजन से जोड़ते हुए अनेक नीतियां बनाई हैं। यही कारण है कि यहां की सुदृढ़ कानून व्यवस्था और बेहतर उद्योग नीतियां को देखते हुए देश और विदेश के औद्योगिक समूह निवेश कर रहे हैं। आज के अवसर पर मैं राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के उन शब्दों को याद करना चाहूँगी जिसमें उन्होंने कहा था कि अपने विचारों को सकारात्मक रखें, क्योंकि आपके विचार ही आपके शब्द बनते हैं। आप अपना व्यवहार सकारात्मक रखें, अपनी आदतें सकारात्मक रखें और अपने मूल्यों को सकारात्मक रखें, क्योंकि यही आपकी नियति बनती है। कोई भी देश और प्रदेश समृद्धता और विकास के शिखर पर तभी पहुंच सकता है जब वहां की हर इकाई अपना सर्वोच्च देश के लिए समर्पित करने को तत्पर हो। राष्ट्रीय कंपनी सचिव सम्मेलन में सराहनीय कार्य करने वाली संस्थाओं को सम्मानित भी किया गया। Goes to Bengaluru chapter of SARC of ICSI to receive the award. I request CS Naman G. Joshi, the then chapter chairman, and Ms. Noor Subaya, chapter in charge, to come to the dais to collect the awards.
National Best Chapter Award 2022. The National Best Chapter Awards 2022, and the award goes to Kochi Chapter of Southern India Regional Council of ICSI. To receive the award, once again request CS Midun Chenoy, the then Chapter Chairman of Kochi Chapter, and Ms. Smita Subin, the Chapter in Charge, Kochi Chapter, to come out to the dais to collect the awards. 51st हमारा नेशनल कन्वेंशन है जिसकी लेगेसी है पिछले 50 सालों से, और आज ये 51st नेशनल कन्वेंशन हमने ऑर्गेनाइज़ किया है। काशी के में रखने के पीछे हमारे बहुत सारे महत्व थे इसके पीछे, यहाँ पे लेके आने के इसको, क्योंकि हम रोटेशन में हर सिटी हर स्टेट को कवर करते हैं। यहाँ पे जो हमारा महत्व था यहाँ लेके आने का, इसमें सबको पता है कि काशी हमेशा से एक आध्यात्मिक स्पिरिचुअल कैपिटल ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। हमारा उद्देश्य था कि हम लोग यहाँ का डेवलपमेंट लोगों के सामने शोकेस कर पाएँ, यहाँ का जो आध्यात्मिक ज्ञान है उसको लोगों से रूबरू करा पाएँ, और यहाँ पे जो चर्चा का विषय है, 3 दिन जो हम यहाँ पे डिस्कशंस करेंगे वो सब हम लोगों ने G20 के हिसाब से सिंक किया है, तो लोगों को एक आगे जरिया मिलेगा आगे बढ़ने का। G20 पे जो डिस्कशन हुए उसका यहाँ पे चर्चा की जाएगी, ताकि आने वाले टाइम में हमारे कंपनी सेक्रेटरीज उसका भागीदार बन सकें, कॉन्ट्रीब्यूट कर सकें अपने जिस कॉरपोरेट जगत में वो काम कर रहे हैं उसके लिए।